दोस्तों एक न्यू ब्लॉग के साथ स्वागत। दोस्तों आज हम जाने वाले हैं अहमदाबाद चिड़ियाघर। तो आज आप लोग को दिखाएंगे चिड़ियाघर जहाँ पे तोता हर पक्षी रहते हैं। तो आज आप लोग को वहाँ का नज़ारा दिखाएंगे और चिड़ियाघर का नज़ारा दिखाएंगे पूरा। तो शुरू से आखिरी तक मेरे ब्लॉग में एंड रहना। तो चलते हैं फिर चिड़ियाघर, आप लोग से चिड़ियाघर पर डायरेक्ट मिलते हैं। चिड़ियाघर का 7 बजे बंद हुआ। तो फाइनली हम लोग अंदर आ चुके। जो हमको बंदर दिखे, जो आप लोग को बंदर दिखाएंगे। अभी बंदर के पास बिल्कुल हम लोग आ चुके हैं। अभी आप लोग को दिखाएंगे बंदर। ये बंदर देखो सामने दिख रहे होंगे आप लोग को। ये देखो इतने सारे बंदर। बंदर तो बंदर दिखाया। अब हम लोग जा रहे हैं आगे के लंग, फिर आगे दिखाते हैं आप लोग को सारा नज़ारा। अभी तो फ़िलहाल बंदर देखने के लिए मिले हैं। जो बंदर आप लोग को दिखाया, ये देखो बंदर, ये देखो बैठे, ये देखो कितने सारे बंदर। ये देखो इधर है लाल मुँह वाले, इधर है काले मुँह वाले बंदर, जो आप लोग को दिखाएंगे अभी। काले मुँह वाले बंदर, ये है काले मुँह वाले बंदर। तो अभी अभी बंदर के पास से बिल्कुल शुरुआत हुई है। ये देखो बंडल बैठे काले वाले, जो आप लोग को दिख रहे होंगे काले वाले बंदर। ये देखो एक काला वाला बंदर ये बैठा हुआ है, वो भाग गया ऊपर, भाग गया। ये है लाल मुँह वाले बंदर। ज़्यादा खतरनाक है। ये लाल मुँह वाला बंदर है। हाँ, लाल मुँह इसका। हाँ ये लाल मुँह वाला है। इसमें क्या है, इसमें भी बंदर है। सब बंदर से शुरुआत होती है। ये भी बंदर है। इसमें कौन से वाइट मुँह वाले बंदर है, एकदम अंदर बैठे हुए कोने में, जो नहीं दिख रहे हैं आप लोग को। ये बैठा हुआ एक, ये बैठा हुआ है, ये दिख रहा बंदर, इधर बैठा हुआ मुँह हिला रहा। ना भाई अंदर बैठा है, अंदर बैठा है। ये पकड़ रहा, पकड़ रहा अंदर का। इसमें बंदरों का सब, बंदरे का मतलब सीन दिखाएंगे आगे, वो दिखाएंगे अभी आप लोग को। चलते हुआ रोटेशन पूरा मैच बना हुआ है, जो आप लोग आराम से देख सकते हैं। अभी जा रहे हैं आगे और जानवर देखने के लिए। तो हम आ चुके बंदर देखने के लिए, जो आप लोग को दिखाएं चिड़ियाघर। तो अभी हम लोग जा रहे हैं और अंदर देखने के लिए, जो आप लोग को दिखाएंगे और बहुत सारे बंदर। तो अभी हम लोग जा रहे हैं अंदर की लाइन, तो आप लोग को अभी दिखाएंगे जाकर अंदर। तो यहाँ पे देखो ये चिड़ियाघर के पास बिल्कुल और बंदर, यहाँ पे चिड़िया हैं सब। तोते, तोता है जो आप लोग को दिख रहा होगा, पैरट, तोता। यहाँ पे सारे पायरेट हैं, पायरेट तोता, वाइट वाला तोता, वो बैठा हुआ तोता, वाइट वाले तोते। तो अभी और बहुत सारे तोते हैं यहाँ पे, जो दिख रहे होंगे आप लोग को। ये लोग कितने प्यारे प्यारे से पैरेट हैं। ये पैरेट बैठा हुआ है सामने, कितना प्यारा सा पैरेट है यार। यहाँ पे सारे पैरेट ही पैरेट हैं। पैरेट, पैरेट में तोता, देखो यहाँ पे कितने सारे पैरेट। यहाँ पे सारज है वाइट वाली, जो आप लोग को दिख रही है वाइट वाली सारज, एकदम सामने सारज के आज के, जो आप लोग को दिख रहा होगा। पैरेट, तोता, तोता दिखाया आप लोग को। इधर भी बैठे हुए बहुत बड़े बड़े, मतलब मोर बैठे हुए, जो सामने दिख रहा होगा मोर। यहाँ पर देखो कितने सारे पैरेट, पैरेट। ये है लीलगाइयाँ, जो आप लोग को दिख रहा होगा लीलगाय, एकदम लीलगाय के सामने आ चुके हैं। देखो लीलगाय कितने ज़्यादा दिख रहे हैं, बड़े बड़े। तो अभी हम जा रहे हैं आगे के लंग, आगे का नज़ारा दिखाएंगे आप लोग को। यहाँ पे सारे लीलगाय हैं। तो यहाँ पे देखो लीलगाय दिख रहे होंगे आप लोग को, यहाँ पे सारे लीलगाय हैं। ये लीलगाय दिख रहा होंगे आप लोग को लाइन से। यहाँ पे देखो कितने सारे पैरेट हैं। यहाँ पे पैरेट ही हैं सब, तोते तोते जो आप लोग को दिख रहा होंगे। तो चूँ चूँ की आवाज़ आ रही, पैरेट, बहुत ज़्यादा पैरेट हैं, पैरेट तोता।
देखो कितने सारे पायरट तोता। देखो कितने सारे मोर हैं यहाँ पर, जो आप लोग को सामने बिल्कुल दिख रहे होंगे। यहाँ पे मोर देखो कितने सारे हैं, इधर हिरन, इधर सामने मोर। जो मोर दिख रहे हो कितने बड़े बड़े मोर, देखो कितने अच्छे लग रहे हैं। जो कितने भारी भारी पंख मोर के हैं, जो आप लोग को दिख रहा होगा। एक मोर के पंख निकलने वाले, एक मोर जो सामने दिख रहा होगा आप लोग को। यहाँ पे बहुत बड़े बड़े जानवर हैं यार, अभी आप लोग को और दिखाएंगे मोर। और तो फाइनली दोस्तों हम लोग चिड़ियाघर से बाहर निकल के आ चुके हैं। तो दोस्तों आप लोग समझ रहे हो कि वही ब्लॉग दिखा रहे नहीं, हमने 3 क्लिप वहाँ पर बनाई थी, जो आप लोग को हर ब्लॉग में हमने बताया कि अलग अलग ट्रिप दिखाएंगे आप लोग को। तो ब्लॉग कैसा लगा, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, अगर चैनल पहले चेक करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना मेरे।